जो माइक है ये हिंदुस्तान और पाकिस्तान की सरहद हो रहा है, जो आसानी से किसी को वीजा देने को तैयार नहीं है। खैर, इसलिए मैं चाहूंगा कि इस सरहद को खत्म किया जाए। हम लोग मौला के दयार में आए हैं, तो ये माइक अगर बुजुर्ग इजाजत दे देंगे तो एक तरफ रख दिया जाएगा। मेरे पास वक्त बिल्कुल नहीं है, मैं जल्दी जल्दी आगे बढ़ा रहा हूँ सिलसिले को। जनाब सज्जाद हल्लौरी साहब, ये हमारे बहुत ही अहम शायर हैं, अफ्रीका और दूसरे ममालिक में पढ़ने जाते रहते हैं, बहुत प्यारी आवाज़ है। और चूंकि सज्जाद इनका नाम है और ये साल मौला सज्जाद से मंसूब है, चौथे इमाम से, 1400 साला जश्न ये 1438 के एतबार से, इसलिए एक शेर जनाब मरहूम जाफर जलालपुरी का पढ़ के मौला सज्जाद की शान में। और जब बीबी जैनब का जश्न हो और मौला सज्जाद का जश्न जिक्र ना हो तो फिर एक कसक सी रह जाएगी। एक शेर पेश करता हूँ कि आबिद का वो जलाल था दरबार शाम में, आबिद का वो जलाल था दरबार शाम में, हाकिम को पूछना पड़ा बीमार कौन था। आबिद का वो जलाल था दरबार शाम में, आबिद का वो जलाल था दरबार शाम में, हाकिम को पूछना पड़ा बीमार कौन था। हाकिम को चार मिसरा पेश खिदमत है, समाप्त करेंगे। खुदा के साथ मोहम्मद का नाम बाकी है, बतौर खास मुलाजा करेंगे हजरात। खुदा के साथ बेहतर, मोहम्मद का नाम बाकी है, यही सबब सबब है, यही सबब है दुरूदो सलाम बाकी है, तो एक खिलाबे इनकलाबे खुमैनी से हो गए हैरान, अरे अभी तो ज़हूरे इमाम बाकी है, अरे ज़हूरे इमाम बाकी है। बावजे बुलंद सलावात चांद मिसरा पेश करता हूँ मैंने मुजाहिद के हवाले से, खास बजुबाने चीरखानी कर दिया। तीर होठों की कमानों से चलाने आया, सुनेंगे हजरत। तीर होठों की कमानों से चलाने आया, अरे अपने दादा का हुनर रन में दिखाने आया, अपने दादा का हुनर रन में दिखाने आया,
تو ماں کی آغوش سے بے تیغ سر داشت بلا. ارے ہرملا میں تیری اوقات بتانے آیا. ماں کی آغوش سے بے تیغ سر داشت بلا. ماں کی آغوش سے بے تیغ سر داشت بلا. ہرملا میں تیری اوقات بتانے آیا. بآوازِ بلند سلوات پڑھتے ہیں حضرات. اور حضرات بس یہ آخری چار مصرے پیش کرتا ہوں. یہ کام بھی سرے دربار کر گئی زینب. سنیں گے حضرات. یہ کام بھی سر دربار کر گئی زینب. علی کے لہجے میں گفتار کر گئی زینب. علی کے لہجے میں گفتار کر گئی زینب. تیسرا چوتھا مصرع بھابھی بھائی پیش کرتا ہوں. علی کے لہجے میں گفتار کر گئی زینب. تو بندھے ہی ہاتھوں سے جکڑا کچھ اس طرح سے گلا. ستم کا جینا بھی دشوار کر گئی زینب. ستم کا جینا بھی دشوار کر گئی. بابا سے بابا جیتے رہیے. واہ واہ.